इस लाइट को आज मैं कबाड़े से लेकर के आया था। इसका कंडीशन तो गाइस बाहर से बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा था, कहीं से भी टूटा हुआ नहीं था। खैर आइए इसको खोलते हैं और इसके अंदर का तामझाम देखते हैं कि आखिर ये काम क्यों नहीं कर रहा है, इसको कबाड़े में क्यों दिया। चार स्क्रू को खोलने के बाद जब इसके किट के अंदर देखे तो गाइस किट के अंदर से तो 2 रेजिस्टेंस टूटा हुआ था और भी गाइस इस किट में बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि ये पूरा ही पानी खा चुका है। खैर एक बार आइए इसके बैटरी को हटा करके देखते हैं बैटरी का वोल्टेज क्या है। बैटरी को हटा करके जब मल्टीमीटर से वोल्टेज को नापे, वोल्टेज तो पॉइंट में आ रहा था। खैर आइए गाइस इसके लाइट को चेक करते हैं, इसलिए हम इसके लाइट के वायर को काट करके डायरेक्ट चार्जर से चला करके देखें। जब लाइट को चलाएं तो गाइस पूरा अच्छे से काम कर रहा था। इसका मतलब गाइस इसका बस किट ही खराब है, बाकी बात ये लाइट एकदम ही ओके है। खैर इसमें गाइस हम कौन सा किट को इंस्टॉल करें और किस बैटरी को गाइस आप लोग नीचे कमेंट करके बताइए।